मटन और दाल इज माई फेवरेट कॉम्बो। आज हम बनाएंगे मसूर की दाल और मटन। दिस इज समथिंग न्यू, सो लेट्स मेक इट। सबसे पहले हम शैलट और लहसुन को फ्राई करेंगे। आप चाहे तो इसमें प्याज भी ऐड कर सकते हैं। इसके बाद हम मटन को फ्राई करेंगे। हमें मटन को अच्छी तरह फ्राई करना है। मटन को फ्राई करते टाइम ही ये थोड़ा मॉइस्चर रिलीज करेगा। जब ये ड्राई हो जाएगा उसके बाद हम इसमें रेड मसूर की दाल ऐड करेंगे। दाल को थोड़ा फ्राई करेंगे क्योंकि इसका टेस्ट फ्राई करने से बहुत अच्छा आता है। इसके बाद आप इसमें मसाले ऐड कर देना। इसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी इतना ऐड करना है जिससे मटन सॉफ्ट हो जाएगा। मैंने यहाँ पर अराउंड 2 गिलास पानी ऐड किया है। अब हम इसको 5-6 विसल आने तक पकाएंगे जब तक मटन सॉफ्ट हो जाएगा। कुछ टाइम पकाने के बाद इट्स डन।